Welcome everybody. We are discussing the chapter 2 of class 9 science, Is Matter Around a Sphere? So this is the part 6 of this chapter. In part 5, we have discussed of two colloid and suspension and their properties and the comparison between the pure solution, suspension and colloids. And in this session, we'll discuss about the separation of the mixtures. And as you know, the mixture can be separated by several physical methods. And in this session, we'll discuss only a few physical methods, that is filtration, evaporation, and crystallization. So let us start with the separation of mixture. What is separation of mixture? The method that is to be used for separating a mixture depend on the nature of its constituents, and these are the some of the methods that we are going to discuss. First one is your filtration. Filtration is a process in which the solute and the solvent are separated using filter paper. The difference in the solubility of the constituent is used to separate them in this process. So remember the what is the principle of separation in case of filtration? The principle is that the separation of the constituents or the solute and solvent is based on the solubility of the constituents. Okay. So often the principles of different methods are asked, so you have to write the principle. So what is the principle? It is based on the solubility of the solute in the solvent. Basically, it is used to separate insoluble substances from the liquid. The substance which is not soluble and remain behind on the filter paper is called residue. जैसे हम filter करेंगे कुछ filter paper में ये filter paper को एक मैं आपको diagram दिखाऊंगी funnel shape में उसको fold करेंगे और उसमें अगर हम solution को डालेंगे उसमें तो क्या होता है नीचे जो आपका filtrate है filtrate जो है वो pure solvent आ जाता है और ऊपर आपका filter paper में residue रह जाता है तो जो सॉलिड सब्सटेंस सॉल्यूट जो रह जाता है उसको कहा जाता है रेसिड्यू और जो नीचे जो सॉल्वेंट चला जाता है उसको कहा जाता है फिल्ट्रेट. आई विल शो यू द डायग्राम. यू कैन सी यहाँ देखो आपने यहाँ पर लिया हमने लिक्विड एंड इनसॉल्युबल सॉलिड. सपोज से हमने सैंड और वाटर का मिक्सचर लिया. यहाँ पर फिल्टर पेपर को हमने ऐसे कोन शेप में फोल्ड कर दिया एंड दिस इज द फॉनल. फॉनल में हमने उसको ऐसे रख दिया. तो अभी हम जब इसको सॉल्यूशन को इसमें डालेंगे ये मिक्सचर को हम डालेंगे इसमें तो क्या होगा आपका नीचे आपका सिर्फ वाटर आएगा ओनली लिक्विड आएगा और ऊपर यहाँ जो है सॉल्यूट आपका जम जाएगा. सो इन दिस वे यू कैन सेपरेट द सॉल्यूट फ्रॉम द सॉल्वेंट एंड दिस इज द वेरी इजिएस्ट मेथड. और ये किसके लिए एप्लीकेबल है जिसमें कि आपका जो हेट्रोजीनस मिक्सचर होता है जिसमें कि अच्छी तरह आपका सॉल्यूट डिसॉल्व नहीं होता सॉल्वेंट में और सॉल्यूट का पार्टिकल का साइज बड़ा होता है. नेक्स्ट मेथड है इवापोरेशन. आप फर्स्ट चैप्टर में भी पढ़ चुके हो व्हाट इज इवापोरेशन. इट इज द मेथड फिजिकल प्रोसेस व्हिच इज यूज्ड टू सेपरेट सब्सटेंस दैट हैज डिसॉल्वड इन वाटर और इन एनी अदर लिक्विड. And the use of process of evaporation for or separating a mixture is based on the fact that liquid vaporize easily, whereas solid do not vaporize. So, इसका principle क्या है? कि it is based on the principle that the liquid vaporizes, whereas the solid do not vaporizes. So, if we'll remove the liquid by vaporization, then we can get the solid. Evaporation is used for recovering dissolved solid substances from liquid mixtures or solution. But the liquid itself cannot be recovered by this method. ये इसका बड़ा shortfall है या फिर आप बोल सकते हो drawback है कि इसमें हम solute को solvent को separate करते हैं लेकिन हमको solvent वापस नहीं मिलता
लेकिन सॉल्यूट हमको मिल जाता है क्योंकि हम सॉल्वेंट को इवापोरेट कर देते हैं, ठीक है। द लिक्विड वेपोराइजेस एंड गेट लॉस्ट टू द एयर ड्यू टू इवापोरेशन। इंक विच इज अ मिक्सचर ऑफ डाई एंड वाटर, वी कैन ऑब्टेन इट्स कंस्टिट्यूएंट सेपरेटली। ये एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ डायग्राम के साथ दिखाती हूँ। ये उससे पहले मैं और एक एग्जाम्पल आपको दिखा रही हूँ। ये देखो आपका, दिस इज सॉल्वेंट, ये है आपका इम्प्योर सॉलिड। इसको हमने अच्छी तरह डिजोल्व कर दिया, तो यहाँ आप देख सकते हो ये डिजोल्व हो चुका है। अभी हम क्या करेंगे, हमको ये सॉलिड को पाना है, सॉल्वेंट को नहीं पाना है। अगर आपको सॉलिड को, सिर्फ सॉलिड को पाना है, इम्प्योर सॉलिड को पाना है, तो हम ये लिक्विड पार्ट को हम क्या करेंगे, बाय हीटिंग इट इट विल गेट इवापोरेटेड। ये इवापोरेट हो गया। अभी इवापोरेट होने के बाद धीरे धीरे आपका क्या होगा, ये आपका जो सॉलिड पार्ट है यहाँ नीचे जमने लगा, ठीक है। इट फॉर्म्स द क्रिस्टल्स, ठीक है। अभी हम उसको अगर फिल्टर कर देंगे तो अच्छी तरह हम उसको सॉलिड को पूरी तरह मिल जाएगा और नीचे जो है आपका थोड़ा जो बचा हुआ सॉल्वेंट है वो रह जाएगा, ठीक है। तो इसी तरह हम इवापोरेशन के द्वारा हमारा जो सॉल्यूट है हम उसको पा सकते हैं, बट सॉल्वेंट को हम पूरी तरह नहीं पा सकते। तो ये आपका टेक्स्ट बुक का दिया हुआ एक एक्सपेरिमेंट है, एक्टिविटी है, आप देख सकते हो यहाँ पर। ये देखो ये एक हमने ये मेथड जो है, ये इस मेथड में हमको क्या करना है, इंक से हमको डाई को निकालना है, ठीक है। इंक में क्या मिला हुआ है, आपका वाटर मिला हुआ है और डाई है, तो हमको डाई को पाना है। तो उसको हम क्या करेंगे, इंक को हम हीट करेंगे, लेकिन यहाँ पर हमने नोट लिख दिया है, डू नॉट हीट द इंक डायरेक्टली। डायरेक्टली हीट को, इंक को हीट नहीं करना है, क्योंकि डायरेक्टली हीट करने से वो आपका जो डाई का प्रॉपर्टी है वो नष्ट हो सकता है, वो डिकम्पोज हो सकता है। इसीलिए हम उसको क्या कर रहे हैं, एक बिकर में पानी लिए और बिकर को हमने गर्म किया, तो वाटर गर्म हुआ, वाटर से जो आपका जो वेपर निकला या जो स्टीम निकला, उस स्टीम से ये जो वाच ग्लास के ऊपर जो आपका इंक है वो इंक गर्म होगा और धीरे धीरे इवापोरेट होने लगेगा, एंड अल्टीमेटली यू विल सी दैट यू विल गेट द ओनली डाई। वहां पर सॉलिड सब्सटेंस रहेगा, सॉल्यूट रहेगा, वो है आपका डाई। अभी हम पढ़ेंगे क्रिस्टलाइजेशन, इट इज द थर्ड मेथड। सो इट इज द प्रोसेस ऑफ कूलिंग ए हॉट कंसेंट्रेटेड सॉल्यूशन ऑफ ए सब्सटेंस टू ऑब्टेन क्रिस्टल, ओके। द प्रोसेस ऑफ क्रिस्टलाइजेशन इज यूज्ड फॉर ऑब्टेनिंग ए प्योर सॉलिड सब्सटेंस फ्रॉम इम्प्योर सैंपल। अब देखो इससे पहले हम इवापोरेशन आपको पढ़ाए, इवापोरेशन में हमको सॉलिड सब्सटेंस मिलता है लेकिन वो प्योर सॉलिड सब्सटेंस नहीं होता, वो दैट इज योर इम्प्योर सॉलिड सब्सटेंस। अगर हमको प्योर फॉर्म में किसी सॉलिड सब्सटेंस या सॉल्यूट को पाना है तो हमको क्रिस्टलाइजेशन करना पड़ेगा। तो क्रिस्टलाइजेशन में क्या किया जाता है, एक हॉट एंड कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन को कूल किया जाता है। तो इसमें पहले हीटिंग किया जाता है फिर कूल किया जाता है। तो इट इन्वॉल्व टू मेथड्स। तो इम्प्योर सॉलिड सब्सटेंस इज डिसॉल्वड इन द अमोनियम, that is minimum amount of water to form a solution, ठीक है। ये step wise मैं बता रही हूँ, बाद में आपको diagram से समझाऊंगी। तो impure solid substance को हम, मान लो हमको pure solid चाहिए, तो हम impure solid को minimum of amount of water में हम उसको dissolve करके उसको पहले एक solution बनाएंगे। The solution is then filtered to remove the insoluble impurity, जो सॉल्युबल नहीं हुआ है, जो बड़े बड़े पार्टिकल से वो फिल्टर करने से निकल जाएंगे। The clear solution is heated, अभी फिर भी उसमें impurities है, लेकिन वो impurities हमको दिखाई नहीं दे रहा है, हम फिल्ट्रेशन से उसको सेपरेट नहीं कर पाए। तो अभी हम उस क्लियर सॉल्यूशन को हम क्या करेंगे, हीट करेंगे इन वाटर बाथ टिल ए कंसेंट्रेटेड और ए सैचुरेटेड सॉल्यूशन इज ऑब्टेन, ठीक है, ताकि उसमें और आपका सॉल्यूट एड नहीं हो पाएगा। तो वाटर बाथ में क्यों करेंगे, क्योंकि वाटर बाथ में करने से क्या होगा, आपका जो सॉल्यूट का प्रॉपर्टी जो है हीट करने से
डैमेज नहीं होगा, डिस्ट्रॉय नहीं होगा। अगर हम डायरेक्टली हीट कर देंगे तो उसमें जो सॉल्यूट है, सॉल्यूट का जो प्रॉपर्टी है वो नष्ट हो सकता है। ठीक है, अलाउ द हॉट कंसेंट्रेटेड सॉल्यूशन टू कूल स्लोली एंड क्रिस्टल ऑफ प्योर सॉलिड्स आर फॉर्म्ड, इंप्यूरिटीज रिमेन डिसॉल्व्ड इन द सॉल्यूशन। अभी आपको मैं डायग्राम के साथ आपको दिखाऊंगी। सेम चीज यहाँ पर हमने लिया, आप देखो यहाँ पर हमने क्या किया, इम्प्योर सॉलिड को इसमें डिसॉल्व किया, फिर हॉट किया। हॉट करने के बाद हमने उसको कूल करने के लिए छोड़ दिया, ठंडा करने के लिए छोड़ दिया। ठीक है, अब जैसे जैसे ठंडा होगा तो ये क्या होगा, आपका जो प्योर सॉलिड था वो यहाँ जम जाएगा, प्योर सॉलिड यहाँ जम जाएगा और जो इम्प्योरिटीज था वो इसमें आपका डिजोल्व रहेगा। तो ये हॉट हमको कब तक करना है, जब तक हम उसमें ये पूरा सैचुरेटेड ना बन जाए, ये सैचुरेटेड बनने तक हमको इसको हीट करना है और उसमें हम वी कैन नॉट ऐड मोर सॉल्यूट, ज्यादा ऐड नहीं कर सकते। उसके बाद अगर इसमें क्या है, आपका अभी लिक्विड है विच इज कंटेनिंग द इम्प्योरिटीज एज वेल एज द प्योर सॉलिड इन द फॉर्म ऑफ क्रिस्टल, यहाँ क्रिस्टल है, हम अभी उसको अगर फिल्टर कर दें तो हमको क्रिस्टल मिल जाएंगे, ओनली क्रिस्टल, और जो लिक्विड मिलेगा उस लिक्विड में आपका इम्प्योरिटीज रहेगा और ये जो सॉलिड हमको मिला ये सॉलिड पूरा प्योर फॉर्म में हमको मिलता है। यहाँ आपका क्रिस्टल्स ऑफ सॉल्यूशन ऑफ कॉपर सल्फेट एंड कॉपर सल्फेट का हम दिखाएंगे आपको। ये देखो आपका ये हो गया आपका कॉपर सल्फेट, हमें इसको वाटर में डिसॉल्व किया, फिर हीट किया, हीट करने के बाद कूल किया, कूल करने के बाद हमने उसको फिल्टर किया, देन वी गॉट दिस कॉपर सल्फेट क्रिस्टल। अभी इवापोरेशन एंड क्रिस्टलाइजेशन ये दोनों प्रोसेस हमको एक जैसा लगते हैं, बट व्हाट इज द डिफरेंस, दोनों मेथड में हम सॉलिड को सेपरेट कर रहे हैं फ्रॉम द सॉल्यूशन। ठीक है, तो किस केस में किसको यूज करेंगे, पहले देखते हैं इवापोरेशन। इवापोरेशन इज यूज्ड व्हेन द सॉल्युबल सॉलिड डज नॉट डिकम्पोज अपॉन स्ट्रॉन्ग हीटिंग। इवापोरेशन में हम ऐसे सॉल्यूट को सेपरेट करना करते हैं जो कि हीट करने से उसका जो प्रॉपर्टी है वो नष्ट नहीं होगा, उस तरह का सॉल्यूट को हम सेपरेट करते हैं लिक्विड से। लेकिन क्रिस्टलाइजेशन में क्या होगा, इज यूज्ड व्हेन द सॉल्युबल सॉलिड कंटेन्स वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन, दैट मींस उसमें सॉलिड में इम्प्यूरिटीज है, हम उसको प्योर फॉर्म में पाना चाहते हैं सॉलिड को, तभी ये मेथड किया जाता है। तो आपका इवापोरेशन का ड्रॉबैक क्या है कि पहला ड्रॉबैक है कि हम उसमें कोई लिक्विड नहीं पाएंगे, सारा लिक्विड आपका इवापोरेट हो जाएगा, हम सॉलिड को पाएंगे, सॉल्यूट को पाएंगे और सॉल्यूट में इम्प्यूरिटीज रहेगा। लेकिन क्रिस्टलाइजेशन का एडवांटेज ये है कि हम इसमें लिक्विड को भी पाएंगे बट लिक्विड में इम्प्यूरिटीज रहेगा, लेकिन उसमें हमको जो सॉलिड मिलता है दैट सॉलिड इज द प्योर फॉर्म ऑफ द क्रिस्टल्स, पूरा प्योर, उसमें कोई इम्प्यूरिटीज नहीं रहेगा। सो दीज आर द सम ऑफ द मेथड्स ऑफ फिजिकल मेथड्स ऑफ सेपरेशन ऑफ द मिक्सचर्स वी हैव डिस्कस्ड इन दिस सेशन। सो इन आवर नेक्स्ट सेशन वी विल डिस्कस सम मोर मेथड्स ऑफ सेपरेशन ऑफ मिक्सचर्स, दैट इज योर क्रोमैटोग्राफी, सब्लिमेशन, सेपरेशन ऑफ टू इमिसिबल लिक्विड। Thank you.